कि लखन लखे रघुवंश मणि रामा ताकै उर को दंड सिया रामा। पुल की पात बोले बचन रामा चरण चापे ब्राह्मण सिया रामा। इधर जब लक्ष्मण जी ने देखा कि रघुकुल मणि श्री रामचंद्र जी शिव जी के धनुष की ओर ताका है, तो वह शरीर से पुलकित हो ब्रह्मांड के चरणों से दबा कर निम्नलिखित वचन बोले। दिशि कुंज रखै कमट अहि कोला, धर उधर निधर धीर न डोला। राम चहै शंकर धनु तोरा, होए सजग सुनी आउ सुमोरा। है दिग्गजी है कच्छप है शेष है वरा, धीरज धर कर पृथ्वी को थामे रहो जिसमें यह हिलने न पाए। श्री रामचंद्र जी शिव जी को धनुष को तोड़ना चाहते हैं, मेरी आज्ञा सुनकर सब सावधान हो जाओ। कि चाप समीप रामू जब आए, नर नारी सुर सुकृत मनाए। सब कर संशय अरु अज्ञानु, मंद महीपन कर अभिमानु। श्री रामचंद्र जी जब धनुष के समीप आए तब सब स्त्री पुरुषों ने देवताओं और पुण्यों को मनाया। सबका स्नेह और अज्ञान, नीच राजाओं का अभिमान। कि भृगुपति केर गर्भ गरुआए, सुर मुनि वन केर कदराए। सीकर सोच जनक पछितावा, रानी कर दारुण दुख दावा। परशुराम जी के गर्भ की गुरुता, देवता और श्रेष्ठ मुनि की कातरता, सीता जी का सोच, जनक जी का पश्चाताप और रानियों का दारुण दुख का दबाना। शंभु चाप बड़ बोहित पाए, चढ़ जाय सब संग बनाए। राम बहोबल सिंधु अपारे, चहत पारु नहीं कोई कड़ुआरे। है शिव जी के धनुष रूपी बड़े जहाज को पाकर समाज बनाकर उस पर जा चढ़े। ये श्री रामचंद्र जी की भुजाओं के बल रूपी अपार समुद्र के पार जाना चाहते हैं, परंतु कोई केवट नहीं है। कि राम बिलो के लोग सब, चित्र लिखे स देखी। चितैसी कृपया तन जानी, विकल विशेषी। श्री रामचंद्र जी ने सब लोगों की ओर देखा, उन्हें चित्र में लिखे हुए सब देख कर फिर कृपा धाम श्री रामचंद्र जी ने सीता जी की ओर देखा और उन्हें विशेष व्याकुल जाना। देख विपुल विकल बेदेही, निमिष विहात कलप समतेही। त्रशत बार बिन जो तनु त्यागा, मुई करी न सुधा तड़ागा। उन्होंने जानकी जी को बहुत ही विकल देखा, उनका एक एक क्षण कल्प के समान बीत रहा है। यदि प्यासा आदमी पानी के बिना शरीर छोड़ दे तो उसके मर जाने पर अमृत का तालाब भी क्या करेगा। कावर सा सब कृषि सुखाने, समय चूक पुनिका पछिताने। असजी जान जान की देखी, प्रभु बिलो के लख प्रीत विशेषी। सारी खेती के सूख जाने पर वर्षा किस काम की, समय बीत जाने पर फिर पछताने से क्या लाभ। जी में ऐसा समझ के श्री रामचंद्र जी ने जानकी जी की ओर देखा, उनका विशेष प्रेम लगकर वह पुलकित हो गए। कि गुरु प्रणाम मने मन कीना, अति लाघव उठे धनुलीना। दम के दामन जिम जब लाओ, पुनि नव धनु मंडल जाऊ। मन ही मन उन्होंने गुरु को प्रणाम किया और बड़ी फुर्ती से धनुष को उठा लिया। जब उसे हाथ में लिया तब वह धनुष बिजली की तरह चमका, फिर आकाश में मंडल जैसा मंडलाकार हो गया। लेत चढ़ावत खींचत गाड़े, कहूँ न लखा देख सब उठाड़े। ते छन राम मध्य तनु तोरा, भरे भुवन धुनि धोर कठोरा। लेते चढ़ाते और जोर से खींचते किसी ने नहीं लिखा। अर्थात ये तीनों काम इतनी फुर्ती से हुए कि धनुष को कब उठाया, कब चढ़ाया, कब खींचा, इसका किसी को पता नहीं लगा। सबने श्री रामचंद्र जी को धनुष खींचे खड़े देखा। उसी क्षण श्री रामचंद्र जी ने धनुष को बीच से तोड़ डाला। भयंकर कठोर ध्वनि से सब लोग भर गए। भरे भुवन घोर कठोर, रव रवि बाजित जिमार्गु चले।
चिक रही दिग्गज डोल मही अही कौल कुरुम कल मलय सुर असुर मुनि कर कान दीने सकल विकल विचराही को दंड खंड राम तुलसी जयति बचन उचारही। घोर कठोर शब्द से सब लोग भर गए। सूर्य के घोड़े मार्ग छोड़कर चलने लगे, दिग्गज चिंघाड़ने लगे, धरती डोलने लगी, शेष वराह कच्छप कलमला उठे, देवता राक्षस और मुनि कानों पर हाथ रखकर सब व्याकुल होकर विचारने लगे। श्री तुलसीदास जी कहते हैं, जब श्री रामचंद्र जी ने धनुष को तोड़ डाला तब सब श्री रामचंद्र जी की जय बोलने लगे कि संगर चाप जहुज संगारू राघवर बाहुबलु बूढ़ सो सकल समाजू चढ़ा जो प्रथम मोह बस। शिव जी का धनुष जहाज है और श्री रामचंद्र जी की भुजाओं का बल समुद्र है। धनुष टूटने से वह सारा समाज डूब गया जो मोहवश पहले इस जहाज पर चढ़ा था, जिसका वर्णन ऊपर किया गया है कि प्रभु दो चाप कंड मही डारे देखे लोग सब भय सुखार कौशिक रूप बयान दीपावन प्रेम बारी अब गौ सुहावन। प्रभु ने धनुष के दोनों टुकड़े पृथ्वी पर डाल दिए। यह देखकर सब लोग सुखी हुए। विश्वामित्र रूपी पवित्र समुद्र में, जिसमें प्रेम रूपी समुद्र अथाह जल भरा है, राम रूप राके सुनारी बढ़त बीच पुल का बलि भारी बाजे नव गह गह निशाना देव बधुज नाचय कर गाना। राम रूपी पूर्ण चंद्रमा को देखकर पुकलावली रूपी लहरी लहरें बढ़ने लगी। आकाश में बड़े जोर से नगाड़े बजने लगे और देवगन्नाएं गान करके नाचने लगी कि ब्रह्मादिक सुर सिद्ध मुनि सा प्रभो प्रशंस देह आशीसा बरसै सुमन रंग बहुमाला गावे किन्नर गीत रसाला। ब्रह्मादि देवता सिद्ध मुनीश्वर लोग प्रभु की प्रशंसा कर रहे हैं और आशीर्वाद दे रहे हैं। वे रंग बिरंगे फूल और मालाएं बरसा रहे हैं। किन्नर लोग रसीले गीत गा रहे हैं। रही भुवन भरी जय जय बानी धनुष भंग धुनि जात न जानी मुदित कहें चह तह नर नारी भजौ राम सब धुंदन भारी। सारे ब्रह्मांड में जय जयकार की ध्वनि छा गई, जिसमें धनुष टूटने की ध्वनि जान ही नहीं पड़ती। जहाँ तक स्त्री पुरुष प्रसन्न होकर कह रहे हैं कि श्री रामचंद्र जी ने शिव जी के भारी धनुष को तोड़ डाला कि बंदी माघद सूत गन बिरद बधई मति धी करई निछावरी लोग सब है गए धन मनिची। कि देर बुद्धि वाले भाट माघद और सूत लोग बिरादुली कीर्ति का बखान कर रहे हैं। सब लोग घोड़े हाथी धन मणि और वस्त्र निछावर कर रहे हैं कि झांझी मृदग संग सहनाई फेर ढोल दुधुम सुहाय बाजे बहु बाजन सुहाय चह तह जुबतन मंगल गाए। झांझ मृदंग संग शहनाई ढारी ढोल सुहावने नगाड़े आदि बहुत प्रकार के सुंदर बाजे बज रहे हैं। जहाँ तहाँ युवतियाँ मंगल गीत गा रही हैं। सखिन सहित हर से अतिरानी सुकत धान पराजनु पानी जनक लहें सुख सोच बिहाई पैरत थके था जनु पाई। सखियों सहित रानी अत्यंत हर्षित हुई, मानो सूखते हुए धान पर पानी पड़ गया। जनक जी ने सोच त्याग कर सुख प्राप्त किया, मानो तैरते तैरते थके हुए पुरुष ने था पा लिया। श्रीयत भय भूप धन टूटे जैसे दिपस दीप छवि छूटे सीय सुखाए बर नहीं कहीं बाती जनु चात की पैजल स्वाति। धनुष टूट जाने पर राजा लोग जैसे श्रीहीन हो गए, जैसे दिन में दीपक की शोभा जाती रहती है। सीता जी का सुख किस प्रकार वर्णन किया जाए, जैसे चातकी का स्वाति का जल पी गई हो। राम लखन बिलोकत के सह सहै सचोग
ससई चकोर किशोर कूजे से सतानंद तब औसुदीना सीता गमन राम बैगीना। श्री रामचंद्र जी को लक्ष्मण जी किस प्रकार देख रहे हैं, जैसे चंद्रमा को चकोर का बच्चा देख रहा हो। जब सतानंद जी ने आज्ञा दी और सीता जी ने श्री राम जी के पास गमन किया कि संग सखी सुंदर चतुर गवाए मंगल जा, गवन बाल मराल गदी सुषमा अंगबाल। साथ में सुंदर चतुर सखियां मंगलाचार के गीत गा रही हैं। सीता जी बाल हंसनी की चाल से चली, उसके अंग में अपार शोभा है। कि सखिन मद सी सोहित कैसे, छविगन मद महा छवि जैसे, कर सरोज जय माल सुहाई, विश्व विजय शोभा जय छाई। सखियों के बीच में सीता जी कैसे शोभित हो रही, जैसे बहुत सी छवियों के बीच में महाछवि हो। कर कमल में सुंदर जयमाला है, जिसमें विश्व विजय की शोभा छाई हुई। तनु संकोच मनम परम चाओ, गुण रहूं प्रेम लखु परम नकाओ, जाए समीप राम छवि देखी, रही जन कुंवर चित्र अवरेखी। सीता जी के शरीर में संकोच पर मन में परम उत्साह है। उनका यह गुण गुप्त प्रेम किसी को जान नहीं पड़ रहा है। समीप जाकर श्री रामचंद्र जी की शोभा देखकर राजकुमारी सीता जी चित्र में लिखी सी रह गई। चतुर सखी लखी कहाँ बुझाए, पहिरा पहुँचे माल सुहाई, सुनत जुगल कर माला उठाई, प्रेम विवश पहिराई न जाई। चतुर सखी ने दशा देखकर समझाकर कहा कि सुहावनी जयमाला पहनाओ। यह सुनकर सीता जी ने दोनों हाथों से माला उठाई, पर प्रेम के विवश होने से पहनाई नहीं चाहती। कि सोहद जन जुग जलज सनीला, सहिस सभीत तय जयमाला, कि गावै छवि अवलोक सहेली, सिय जयमाल राम और मेली। मानो डंडियों सहित दो कमल चंद्रमा को डरते हुए जयमाला दे रहे हों। इस छवि को देखकर सखियां गाने लगे। तब सीता जी ने श्री रामचंद्र जी के गले में जयमाला पहना दी। रघुवर और जयमाल देखी, देववर सही सुमन, सकचे सकल भुआल जनु, विलोकी रवि गुमुगन। श्री रघुनाथ जी के हृदय पर जयमाला देखकर देवता फूल बरसाने लगे। समस्त राजागण इस प्रकार सकुचा गए, मानो सूर्य को देखकर कुमुदों का समूह सिकुड़ गया हो। व्याम बाजने बाजय खलवय, मलिन साधु सब राज, सुर की नर नर नाग मुनि सा, जय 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 कहीं देहि असीसा। नगर और आकाश में बाजे बजने लगे। दुष्ट लोग उदास हो गए और सज्जन लोग सब प्रसन्न हो गए। देवता किन्नर मनुष्य नाग और मुनीश्वर जय जयकार करके आशीर्वाद दे रहे हैं। नाचे गावे विविध बथूटे, बार बार कुसुम जल छूटे, जहाँ तहाँ विप्र वेद धुनि करहीं, वेद विराधवली उच्चरहीं। देवताओं की स्त्रियां नाचती गाती हैं, बार बार पुष्पांजलि छूट रही है। जहाँ तहाँ ब्राह्मण वेद ध्वनि कर और भाट लोग विरुद्धावली कुल कीर्ति बखान कर। कि पाहि पताल नाक जसु व्यापा, राम बरेसी भंजऊ चापा, करें आरती पुर नर नारी, देख निछावर बित्त विसारी। पृथ्वी पाताल और स्वर्ग तीनों लोक में यश फैल गया कि श्री रामचंद्र जी ने धनुष तोड़ दिया और सीता जी को वरण कर लिया। नगर के नार नारी आरती कर रहे हैं और अपनी पूंजी को भुलाकर सामर्थ्य से बहुत अधिक निछावर कर रहे हैं। कि सोहद सिय राम के जोरी, छवि सिंगराव मनो एक ठोर, सखी कहें प्रभु पद गौ सीता, करती न चरण परस अधिभीदा। श्री सीता जी ने राम जी की जोड़ी ऐसे सुशोभित हो रही, मानो सुंदरता और श्रृंगार रस एकत्र हो गए। सखियां कह रही हैं सीते स्वामी के चरण छुओ, किंतु सीता जी अत्यंत भयभीत हुई, उनके चरण नहीं छूती। कि गौतम तीय गति सुरती करे, नहीं परस्ती पग पानी, मन बिहसे रघुवंश मणि, प्रीति अलोग जाने, सियावति रामचंद्र की जय।